हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। तो आज हम आपके लिए लेके आए रॉयल एनफील्ड क्लासिक का एक नया प्रॉब्लम। और इसका जो प्रॉब्लम है, ये चलाते वक्त आगे से एक अजीब सा साउंड आता है और ये मैक्सिमम बुलेट में आता है। तो चलिए आपको इसका जो साउंड है वो सुनाते हैं पहले। तो देखा दोस्तों, आपने जो अभी हमने आपको साउंड सुनाया है वो बड़ी अजीब टाइप की है। और इसका जो प्रॉब्लम तक आपको जाने के लिए यहाँ पे एक मीटर ड्राइव असेंबली है, जो कि हम इसको मीटर पिनियन भी कहते हैं। उसको निकालना पड़ेगा, उसको चेक करना होगा, शायद ये ख़राब हो चुका है। तो सबसे पहले हम इसका जो व्हील है उसको खोलेंगे। उसके लिए यहाँ पे जो मेन एक्सेल का 24 नंबर का नट है उसको खोलेंगे। और इस साइड में एक एक्सेल को निकालने के लिए यहाँ पे 10 नंबर का एक बोल्ट है, उसे खोलेंगे। तो चलिए इसको खोल लेते हैं, उसके बाद आपको दिखाते हैं। Carmen. Pues ano na pala ni Wala rin. तो देखिए दोस्तों, इसका जो मीटर है, मीटर पिनियन, ये देखिए टूट चुका है। ये बिल्कुल ख़राब हो चुका है। ये देखिए, इसकी वजह से ये साउंड आ रहा था। अभी इसको चेंज करेंगे अभी। तो ये देखिए, हमने लाया है इसका रॉयल एनफील्ड जेन्युइन पार्ट्स है। और इसका दाम देखिए आप, 205 रुपये। इसका पार्ट नंबर भी है, देखिए पार्ट नंबर देख लीजिए आप। ये देखिए, ये नया मीटर पिनियन। अभी इसको इंस्टॉल करेंगे और आपको साउंड सुनाएंगे। और हमने यहाँ पे एक मीटर केबल भी लाया है जो जेन्युइन है। इसका भी प्राइस देखिए, 126 रुपये। तो चलिए इसको लगा लेते हैं अभी पहले। देखिए दोस्तों, बिल्कुल भी साउंड नहीं है इसमें। और आपको दिखाएंगे इसका मीटर काम कर रहा है कि नहीं। देखिए, ये जो पिनियन है ये मूव हो रहा है, देखिए। साउंड भी नहीं है बिल्कुल भी। और अभी मीटर केबल लगाने के लिए हेडलाइट है, इसको खोलेंगे। तो हमने इसको हेडलाइट को खोल दिया है। और ये देखिए, यहाँ पे इसका जो मीटर केबल है इसका थ्रेड यहाँ पे है। तो इसको हम हाथ से खुल जाएगा। ये देखिए, इसको हमने खोल दिया। फंस गया है, चलिए इसको निकाल लेते हैं। ये देखिए, हमने इसको निकाल दिया है। अभी इसको नया केबल इंस्टॉल करेंगे।
मीटर पिनियन और मीटर केबल सब लगा दिया है। और अभी इसका जो चक्का है उसको घुमा के आपको इसका मीटर शो कराएंगे काम कर रहा है कि नहीं। तो दोस्तों देखिए, हमने जब इसका व्हील को मूव किया तो ये इसका स्पीडोमीटर सही से वर्क कर रहा है। और इसका मतलब ये हुआ कि इसका जो ओपिनियन था वो ख़राब था और इसका केबल भी ख़राब था। जब हमने इसको लगा दिया ये काम करना शुरू हो गया है। तो दोस्तों चलिए मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में। और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा।